हेलो। हेलो। हाँ जी। हाँ जी, कौन बोल रही हैं आप? मान्या, बताइए। मानिया जी, मैं हेल्थ टीम से बोल रहा हूँ। वो आपके घर आना था हमें टीका लगाने के लिए बच्चों के। बच्चे मेरे हाँ, घर पे मैं तो मैं बच्चे कल आया नहीं था। मैं कल आया था आपके मोहल्ले में। आपके आपके घर के बच्चे का टीका रह गया था। है। मेरे घर पे कोई बच्चा है नहीं, लेकिन बच्चा नहीं है आपके घर? नहीं। हमें तो आवाज़ आ रही थी घर में से। मेरे घर से आ रही थी बच्चे की आवाज। हाँ, वो कह रहा था तुम मिले तो तौल तो नहीं तलते, चलो दोनों दोनों हाथ में हो जाते हैं, थाना भी था लिया। अबे तो तुझे क्या है, अपने मुंह से बोल रही थी, अपने बॉयफ्रेंड को बोल रही थी, तुझे क्या है।